दोस्तों गुड मॉर्निंग सभी को। जय श्री राम, जय झोरंगवासी। तो ब्लॉक में बने रहिए। देखिए कितनी ज़्यादा हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में बारिश लगी है मूसलाधार। और देखिए मैं अपनी गाड़ी में ट्रैवल कर रहा हूँ। बहुत ही ज़्यादा हाल ख़राब है दोस्तों। अभी जा रहा हूँ मैं कांगड़ा, लेकिन कांगड़ा पहुँचना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लग रहा है मुझे, क्योंकि इतनी बारिश है ना दोस्तों, क्या ही बताएं यार आपको। देखिए पूरे रोड में ना पानी ही पानी हो गया, जैसे खड्डा खुड्डा कुछ नहीं दिखाई देता। छोटे टायर हैं इन गाड़ियों के, कुछ भी पता नहीं चलता है दोस्तों। तो आज का ब्लॉग है जिस प्रकार से बन रहा है, बने रहना, लास्ट तक देखना दोस्तों। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मेरे भाई, लाइक करना, कमेंट करना। जो मेरा भाई चैनल में नया है वो चैनल को सब्सक्राइब भी करना ना भूलें दोस्तों। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए जय झोरंगवासी।